बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलामुअलैकुम। आज की इस वीडियो में मैं आपको ये सिखाने वाला हूँ कि कैपकट के अंदर किसी भी वीडियो के ऊपर आपने साउंड इफ़ेक्ट जो हैं वो किस तरीके से लगाने हैं। तो उसके लिए सबसे पहले आपने कैपकट की ऐप को ओपन करना है। कैपकट ऐप में आने के बाद यहाँ पे आपने न्यू वीडियो वाले ऑप्शन पे क्लिक करना है। न्यू वीडियो पे आने के बाद जिस भी वीडियो के ऊपर आप साउंड इफ़ेक्ट लगाना चाह रहे हैं उसको आपने प्ले स्टोर से यहाँ पे ऐड कर देना है। प्ले स्टोर मीन्स कि अपनी फ़ोन गैलरी से आपने उसको इंपोर्ट कर देना है। फ़ोन गैलरी से उस वीडियो को जो है इंपोर्ट करने के बाद आपने सिंपल उस पर क्लिक करना है। जैसे यहाँ पे आप क्लिक करेंगे उसके बाद यहाँ पे आप देखेंगे कि आपको वॉल्यूम का ऑप्शन या यहाँ पे आपको ऑडियो का ऑप्शन देखने को मिलेगा। सिंपल यहाँ पे आपने ऑडियो वाले ऑप्शन पे क्लिक करना है। जैसे आप ऑडियो वाले ऑप्शन पे क्लिक करेंगे तो ऑडियो वाले ऑप्शन पे क्लिक करने के बाद आपको साउंड एफेक्ट्स मीन्स के साउंड इफेक्ट का ऑप्शन देखने को मिलेगा। साउंड एफेक्ट्स वाले ऑप्शन पे क्लिक करेंगे तो कुछ इस तरीके से आपको सारे ये साउंड जो हैं वो यहाँ पे मिल जाएंगे, जिनमें से जो मोस्ट पॉपुलर साउंड्स हैं जैसा कि क्लिक है, वूश है, ठीक है। ये वूश एक टाइप का साउंड है, इसे आप लगाना चाहें तो लगा सकते हैं। यहाँ पे जो है मैं ये आपको चेक करवा देता हूँ। कुछ इस तरीके से ये होता है वूश। उसके बाद स्वैश, ठीक है, स्वैश लगाना चाहें तो स्वैश लगा सकते हैं। माउस क्लिक है कि आप अपनी वीडियो के ऊपर माउस क्लिक लगाना चाहें तो ये एज साउंड इफ़ेक्ट लगा सकते हैं। ये वूश 2 है, पॉप है, इसी तरीके से क्रैप है और पीसी कीबोर्ड इनपुट वर्ल्ड है। इसी तरीके से यूआई पेपर की आवाज़ जो होती है वो आप लगाना चाहें तो वो लगा सकते हैं। इस तरीके से यहाँ पे आप देखेंगे कि आपको यहाँ पे जो है काफ़ी ज़्यादा साउंड्स इफ़ेक्ट्स जो है या ऑडियो इफ़ेक्ट्स वो यहाँ पे मिल जाएंगे, जिनको आप अपनी वीडियो में लगा सकते हैं। लेट सपोज़ कि यहाँ पे हम जो है ये माउस क्लिक वाला लगा देते हैं, हमने इसको ऐड करना है तो यहाँ पे ये माउस क्लिक वाली वॉइस जो है वो यहाँ पे आ जाएगी। जैसे हम यहाँ पे से प्ले करेंगे तो माउस क्लिक जो है वो यहाँ पे प्ले होगा। इसी तरीके से साउंड इफ़ेक्ट में आते हैं मूवी, यहाँ पे जो है स्वैश का होगा, ठीक है। और यहाँ पे डैन प्रॉब्लम, माउस क्लिक, हार्ट साउंड, यहाँ पे हम हार्ट साउंड का जो है वो यहाँ पे इफेक्ट लगा देते हैं। तो कुछ इस तरीके से यहाँ पे आपका हॉट साउंड का इफ़ेक्ट आ जाएगा। आपने देखना है कि आपने अपनी वीडियो के अकॉर्डिंग जो है वो कौन से साउंड इफ़ेक्ट लगाने हैं। जो मोस्ट पॉपुलर हैं उनमें वूश है, स्वैश है, जूम है, इसी तरीके से माउस क्लिक है, पेपर साउंड है। ये 4 से 5 मोस्ट पॉपुलर हैं जो यूज़र जो है या जो एडिटर होते हैं वो अपनी वीडियो में इस्तेमाल करते हैं। टेक्स्ट के साथ भी आप एक साउंड इफ़ेक्ट जो है वो लगाना चाहें तो वो लगा सकते हैं। जब ये सारी वीडियो एडिट हो जाएगी तो ऊपर आप जो है एक्सपोर्ट वाले ऑप्शन पे क्लिक करके अपनी वीडियो को एक्सपोर्ट भी कर सकते हैं। एक्सपोर्ट होने के बाद आप इसको फेसबुक, व्हाट्सएप, इंस्टाग्राम, यूट्यूब, टेलीग्राम जहाँ पे भी अपलोड करना चाहें तो ईज़िली आप इसे अपलोड कर सकते हैं। तो आज की इस वीडियो में इतना ही, मिलता है नेक्स्ट वीडियो में। टिल देन अल्लाह हाफिज़।